हर रूप के अंदर एक छिपी हुई ध्वनि होती है। जब मैं छिपी हुई ध्वनि कहता हूं तो किसी वस्तु पर चोट करने से उसकी ऊपरी ध्वनि बाहर आती है। अगर आप घंटे पर चोट करें तो जो आवाज आप सुनते हैं वो आवाज जिससे आप में से कई लोग नफरत करते हैं क्योंकि वो सुबह 4:45 को बजता है, वो उस वस्तु की ऊपरी ध्वनि है। उस वस्तु की एक छिपी हुई ध्वनि भी होगी। अगर कोई किसी वस्तु या कहें कि किसी रूप की छिपी हुई ध्वनि को जान ले, एक बार आप किसी रूप की छिपी हुई ध्वनि जान जाते हैं तो आप उस रूप को भी जान जाते हैं। आपको उस रूप तक एक तरह की पहुंच और एक अपनापन महसूस होता है। इसी आधार पर हम इस संस्कृति में बच्चों के नाम इस तरह रखते थे। बच्चे की मूल गूंज को महसूस करके उसके अनुसार एक नाम दिया जाता था ताकि उस नाम को बोलने से, और सबसे बढ़कर बच्चा जब वो नाम लगातार सुने तो वो एक बंद जीवन न बन जाए बल्कि एक खुली संभावना बने, क्योंकि हर बार जब उसका नाम पुकारा जाता है तो कोई चीज उसे अंदर बहुत गहराई से छूती है। ये बस उसे बुलाने का तरीका ना हो बल्कि उसका नाम बोलना उसे खोलने का एक तरीका हो। बच्चे का नाम रखना आज के दौर के फैशन के हिसाब से माता पिता की मनमर्जी बन गया है, लेकिन कुछ समय पहले तक बच्चे का नाम रखना माता पिता के हाथ में नहीं था। हमेशा कोई और जो थोड़ा बेहतर जानता था वो तय करता था कि बच्चे का नाम क्या होना चाहिए, क्योंकि आप किसी व्यक्ति का नाम सामाजिक और व्यावहारिक कारणों से रख रहे हैं। पर बात केवल इतनी ही नहीं है, क्योंकि अस्तित्व बस स्पंदनों का एक जटिल मिश्रण है। In this complex process of various types of vibrations, you also are one. अलग अलग तरह के स्पंदनों की इस जटिल प्रक्रिया में आप भी एक हैं। अगर आप बस एक और बनकर रह जाएं, तो आप रेत के एक कण की तरह हैं और कुछ नहीं। इस ब्रह्मांड की विशालता में ये छोटा सा शरीर कुछ भी नहीं है। लेकिन अगर ये छिपी हुई ध्वनि अभिव्यक्त हो जाए तो ये हर चीज की चाबी की तरह है। ये केवल मुझे ही नहीं खोलती, बल्कि जिसे भी मैं इस ध्वनि से छूता हूं उसे भी खोलती है, क्योंकि ये मेरी पवित्र चाबी है।
तो बच्चे के जन्म पर माता पिता को उनकी भावनात्मक संतुष्टि के लिए कोई प्यार का नाम रखने की आजादी दी जाती थी, पर उसका असली नाम कोई और रखता था, जिसे माता पिता से बेहतर जानने वाला माना जाता था। हमेशा नहीं, पर यह शिक्षा की कमी के कारण है, संस्कृति के टूट जाने के कारण हुआ है। एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक सही से ज्ञान न पहुंचने के कारण हुआ है, वरना यह काम कोई ऐसा व्यक्ति करता था जो जानता है कि इस छोटे बच्चे की मूल गूंज क्या है। तो वो कुछ समय तक इंतजार करते थे, बच्चे को देखते थे और भी ज्योतिषीय गणनाएं करते थे और इस नतीजे पर पहुंचते थे कि ये इस बच्चे की छिपी हुई ध्वनि है और हमें इसी को बाहर लाना है, क्योंकि सिर्फ इसके खिलने में ही, सिर्फ इसे खिलकर अभिव्यक्त होने देने में ही ये बच्चा अपने जीवन को पूरी तरह से जी पाएगा। वरना यह ऐसा बीज होगा जो कभी अंकुरित नहीं हुआ। सतह पर बहुत कुछ हुआ, पर वो महत्वपूर्ण नहीं है। और इसी तरह से देवी देवताओं के नाम भी रखे जाते हैं। उस दिन किसी ने मुझे बताया, मैंने उन्हें बुलवाया था और वो कहीं मिल नहीं रहे थे। मैंने पूछा, कहाँ थे तुम? उस व्यक्ति ने कहा, सदगुरु, मैं डीएलटी में था। मैंने कहा, क्या डीएलटी? कहाँ थे? मैं ध्यानलिंग टेम्पल में था। Oh, DLT. तो आप डीएलटी जाते हैं, ये एक बात है। मैं ध्यानलिंग में था, ये एक अलग बात है। देवी देवताओं के नाम ऐसे ही रखे जाते हैं। अगर आप भैरवी ध्वनि का उच्चारण करें तो आपकी आंखों में आंसू आ जाना चाहिए। अगर आप ध्यानलिंग कहें तो आप में स्थिरता आ जानी चाहिए। अगर आप सद्गुरु कहें तो आपके भीतर से परमानंद की एक लहर गुजरनी चाहिए। अगर आप उस ध्वनि का उच्चारण पूरे समर्पण के साथ करें, क्योंकि ध्वनियां कोई उटपटांग बकवास नहीं है। ध्वनि एक गूंज है। अगर गूंज सही है तो वो आपको जरूरी पहुंच देती है। तो जब संगीत चल रहा हो, मैं चाहता हूं कि आप ध्वनि को सुनें, संगीत को नहीं। समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं? मैं चाहता हूं कि आप उसकी ध्वनि को सुनें, उसके संगीत को नहीं। अगर आप संगीत का आनंद लेना चाहते हैं तो आप संगीत सुन सकते हैं। अगर आप जीवन तक गहरी पहुंच पाना चाहते हैं तो आपको गूंज को सुनना चाहिए, लय को नहीं। लय ऊपरी है, लय एक छोटी सी चीज है, सुंदर है, पर बस इतना ही। The reverberations are the very making of life. गूंज ही जीवन का आधार है। तो अभी कैसे गूंजता है, ये इसके बारे में सब कुछ तय करेगा। अगर ये सही से गूंजता है तो ये सिर्फ इस जीवन की प्रकृति ही तय नहीं करेगा, ये हर चीज के जीवन की प्रकृति तय करेगा। ये सिर्फ उस व्यक्ति की प्रकृति तय नहीं करेगा, बल्कि ये भी तय करेगा कि उस जीव के आसपास बाकी सब कुछ कैसे घटित होता है। So when the music is on, तो जब दर्शन में संगीत चल रहा हो, मैं चाहता हूं कि आप ध्वनि को आत्मसात करें, संगीत को नहीं। चंद्रशेखर चंद्रशेखर पाहि मां। चंद्रशेखर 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 रक्ष मां। रत्नशानुसरासनं रजताद्रिशृङ्गनिकेतनं
देवालयैरभिवन्दितम् चन्द्रशेखरमाश्रये मम किं करिष्यति भय्यम् चन्द्रशेखर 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 पाहि माम् चन्द्रशेखर चन्द्रशेखर चन्द्रशेखर